الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا مندأ من الله إلا إليه. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. يا رب لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به نعمة، ولك الحمد على النعم كلها ظاهرها وباطنها قليلها وصغيرها. اللهم ما أصبح بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك، لا شريك لك، لا شريك لك، ولك الحمد ولك الشكر. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال الله تعالى في مقام آخر: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صدق الله العظيم. ذو الشيخ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بزرگان محترم، یہ آیت شریفہ جو سورہ تکاثر کی آخری آیت ہے، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، پھر قیامت کے دن تم سے ضرور بے ضرور نعمتوں کے متعلق سوال کیا جائے گا. یہ بہت اہم سوال بھی ہے اور بہت اہم ہماری زندگی کا ایک عمل ہے. نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہم پر اتنی ہیں اتنی ہیں جن کو اللہ نے ایک آیت شریفہ بیان کیا، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر تم اللہ کی ایک نعمت کو بھی شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. ایک نعمت ہے، اس کو کیا شمار کرنا ہے؟ تو فرماتے ہیں علماء کہ اس ایک نعمت کے پیچھے بھی کتنی نعمتیں چھپی ہوئی ہیں وہ ہم کو معلوم نہیں، ورنہ ایک نعمت کو کیا شمار کرنا ہے؟ اللہ نے یہ نہیں فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ، اللہ کی نعمتوں کو تم شمار کرنا چاہو. جمع کا صیغہ نہیں لایا، بلکہ واحد، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ، اللہ کی کیا شان ہے. ایک لفظ، ایک ہی نعمت کا تذکرہ فرمایا، اور فرمایا تم ایک نعمت کو شمار کرو تو کر نہیں سکتے. ایک نعمت کو کیا شمار کرنا ہے؟ ایک کتاب ہے تو ایک کتاب ہے، شمار تو اس وقت کرنا ہے جبکہ 100 200 کتابیں ہم لکھی بھی ہوں. پھر یوں کہا جائے کہ تم ان کو گنو، پھر ایک ہی کتاب ہے اس کو کیا گننا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے کہ ایک نعمت ہے مگر تم اس کو شمار نہیں کر سکتے. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اس ایک نعمت کے پیچھے بھی اگر تم غور و فکر کرو گے، اپنے اندر غور و فکر کی عادت ڈالو، تو اگر تم ذرا غور و فکر کرو گے تو اس ایک نعمت کے پیچھے کتنی نعمتیں چھپی ہوئی ہیں تم شمار نہیں کر سکتے. اسے دوست بزرگ، ہماری زندگی کے اندر، دنیا کے اندر ہمیشہ نعمتوں کے بر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی ایک صفت اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. شکر گزار بندہ بننے کی کوشش کرنی چاہیے. ہماری ماں بہنیں بھی ہمیشہ شکر گزار بندی بن کر زندگی گزاریں، اس کی کوشش کرنا چاہیے. اللہ کی نعمتوں کی ناشکری اور پھر اس کے آگے اللہ کی نعمتوں کی ناقدری، یہ زندگی بہت خطرناک زندگی ہے. ہمیشہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے. حضرت مولانا سلیم صاحب دھورات دعوت برکاتہ کا اس کے اوپر ایک مستقل بیان ہے کہ ہم نعمتوں کا شکر کس طرح ادا کریں. بہت تفصیل بیان ہے جس کا خلاصہ آپ
आपके सामने जिक्र कर दिया जाए, ताकि मेरे लिए भी और आपके लिए भी अल्लाह करे हमको नियामतों पर शुक्र अदा करने का तरीक़ा मालूम हो जाए, ताकि वो तरीक़ा मालूम हो जाने से हमारी ज़िंदगी में नियामतों के ऊपर शुक्र आ जाए और हम शाकिरीन में शामिल हो जाए, शाकिरीन के अंदर दाखिल अल्लाह ताला हमको फरमा दे, तो ये भी बहुत बड़ा अल्लाह का करम एहसान होगा। तो तफसील बयान है जिसका खुलासा ये है, हज़रत फरमाते हैं कि नियामतों के शुक्र अदा करने के लिए कुछ रुकन है, तीन रुकन बयान फरमाए हैं। नेमतों का शुक्र अदा करने का पहला रुकन तो ये है कि सबसे पहले हमारे दिल के अंदर पूरा ये एतराफ़ होना चाहिए, दिलो दिमाग के अंदर, कि तो मुझको जो भी नेमत मिली है, जो भी नेमत, बल्कि ईमान की जो नेमत मिली है हमको, जितनी नेमतें मिली हैं ये सिर्फ़ और सिर्फ बग़ैर इस्तेहकाक के अल्लाह ने अता फरमाई है। ये मेरी कोई अपनी सलाहियत नहीं है, मेरे अंदर कोई अपनी तौर पर इस्तेदाद नहीं है कि ये नेमत मुझको अता की जाए और ये नेमत मुझको दी जाए, नहीं, बल्कि हम अपने आप को यूँ समझे कि अल्लाह मैं किसी नेमत का मुस्तहिक नहीं हूँ, मेरी ज़ाती एतबार से मेरे अंदर कोई सलाहियत नहीं है, मेरे अंदर कोई इस्तेदाद नहीं है। दिलो दिमाग से पूरा ईमान और यकीन हम ये बनाने की कोशिश करें कि अल्लाह जो भी नेमत मिली है ये सिर्फ़ और सिर्फ आपके अता करने से मिली है और बिला इस्तेहकाक आपने अदा फरमाई है। भाई हमने कौन सा कारनामा अंजाम दिया था कि अल्लाह ने हमको ईमान दे दिया, वरना दुनिया में रोज़ाना हज़ारों बच्चे पैदा हो रहे थे। जिस दिन मेरी पैदाइश हुई, आपकी पैदाइश हुई, उस दिन न मालूम कितने बच्चे पैदा हुए होंगे। उन बच्चों में से अल्लाह सुबहान तआला ने जिनका इंतखाब फरमाया कि इनको ईमान की नेमत मिली दी जाए पहले दिन से, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको अल्लाह सुबहान तआला ने ईमान वालों के घर में पैदा फरमाया। तो ईमान वाले के घर में पैदा हो जाने के लिए हमने इससे पहले कौन सा काम किया था कि जिसके नतीजे में हम अल्लाह पर यह एहसान जताएं कि अल्लाह आप मुझको ईमान देना। लिहाजा ईमान मिलना भी और ईमान वालों के घर में पैदा हो जाना भी, ये भी अल्लाह की नेमत है। इसी तरीके से जितनी भी नेमतें हैं उन तमाम नेमतों के मुताबिक हम सबको ये दिलो दिमाग के अंदर बिठाना चाहिए कि अल्लाह ईमान दिया, ये सिर्फ आपका फ़ज़ल है, आपने बिला इस्तेहकाक मुझको ये नेमत अदा फरमाई, मुझको दुनिया के अंदर वजूद अदा फरमाया, पैदा फरमाया, ये भी आपकी नेमत है। पैदा फरमाने के बाद मुझको सही सालिम पैदा किया, मेरी आंखें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं, हाथ मौजूद है, पैर मौजूद है, दिलो दिमाग मौजूद है, जबान मौजूद है, उसका जायका मौजूद है, और इसी तरीके से हमारे जिस्म का पूरा एक सिस्टम जो अंदर चल रहा है पूरा, वो सब का सब अल्हम्दुलिल्लाह आपने सही सालिम मुझको अता फरमाया है। ये सब का सब आपका फ़ज़ल है, ये सब आपका करम और एहसान है, बिला इस्तेहकाक आपने मुझको अता फरमाई है। तो शुक्र का पहला रुकन ये है कि इंसान कभी भी अपने आप को ये ना समझे कि मैं इस नेमत का मुस्तहिक था, हमने अल्लाह पर क्या एहसान फरमाया है, क्या एहसान किया है कि अल्लाह हमको ये नेमत अता फरमा दे। लिहाजा जो नेमत मिली है उसके बारे में हमेशा ये दिल का यकीन होना चाहिए कि सिर्फ अल्लाह के फजल से माल मिला है, तो ये भी अल्लाह के फजल से मिला है। मैं बहुत बड़ा डिग्री वाला हूँ, बहुत कामयाब, बहुत एक्सपीरियंस, बहुत माहिर, मैं तजुर्बाकार बिजनेसमैन हूँ, तो ये मेरी अपनी सलाहियतों के नतीजे के अंदर माल आ रहा है और मेरे तजुर्बे के नतीजे के अंदर ये मेरा माल बढ़ रहा है, ये भी कभी ना होना चाहिए। बल्कि माल मिल रहा है और जो इल्म मिल रहा है, दीन की मेहनत की तौफीक मिल रही है, इल्म हासिल करने के लिए हम मदरसे जा रहे हैं, अल्लाह के दीन की मेहनत के लिए जमातों में निकल रहे हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के फजल से ही सब नेमतें मिली है। लिहाजा दिल का यकीन सबसे पहले हमको ये बनाना है कि जितनी भी नेमतें हैं वो सिर्फ अल्लाह के फजल से मिली है, अल्लाह के करम से मिली है और बिला इस्तेहकाक अल्लाह ने अता फरमाई है। अगर अपनी ज़ात की तरफ नज़र गई कि मेरी सलाहियत थी, तो ये कारून का जवाब है। कारून का जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून से ये फरमाया था कि अल्लाह ने तुझको जो माल दिया है उसकी ज़कात अदा कर, तो उसने यूँ कहा कि ये माल तो अला इल्मिन इंदी, ये जो मुझको मिला है अला इल्मिन इंदी, मेरा जो इल्म है, माल हासिल करने के जो तरीक़े होते हैं, जो सलाहियतें होती हैं, वो सब मेरे अंदर मौजूद हैं, तो ये मेरे अपने इल्म और मेरी अपनी सलाहियतों के नतीजे के ना माल मिला है। फिर
फिर जब मुझको ये माल मेरी मेहनत से मिला है, मेरी सलाहियत से मिला है, मेरे तजुर्बे से मिला है, मैं क्यों ज़कात अदा करूँ माजल्ला। लिहाजा सबसे पहला शुक्र का रुकन ये है कि हमारे पास जितनी भी नेमतें हैं, ज़ाहरी और बातिनी, जिस्मानी और रूहानी, ये सब का सब अल्लाह का फ़ज़ल है। लिहाजा पहला यकीन और पहला रुकन शुक्र का ये हम दिल में जमा लें कि बिला इस्तेहकाक मेरे रब करीम ने मुझको ये नेमत अदा फरमाई है। तो आज का सबक के एतबार से हम याद रखें शुक्र की अदायगी के लिए कि हर नेमत जो हमारे पास है ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के फ़ज़ल से मिली है, अल्लाह के अता करने से मिली है। इसमें हमारी सलाहियतों को कोई दखल नहीं है, सिर्फ अल्लाह का फ़ज़ल है। अल्लाह पाक इंशाल्लाह जो इसके रुकन है कि जिसके नतीजे में हमारी ज़िंदगी में शुक्र आ जाए और हकीकत हम शाकिरीन में शामिल हो जाए, अल्लाह करे वो बातें हमारे अंदर पैदा हो जाएँ। अल्लाह कहीं सुनी बात पर मुझको और आपको अमल की तौफीक अदा फरमाए और हमको शाकिरीन में शामिल फरमाए और रब्बे ज़ुल्जलाल नेमत के नाशुक्री और नाकदरी करने वालों में हमको दाखिल न फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। सुभानअल्लाह बिहम्दिही, सुभानअल्लाहुम्मा बिहम्दिका, वा नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व अज़वाजिही अजमईन, व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरन कसीरा। اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.